बड़ी लंबी फ्लाइट थी, बड़ी दूर से आए थे, उम्मीदें भी बहुत थी। ये क्या है, ये क्या है बिलाल साहब? Do we deserve this? Do we deserve this after traveling for 4 hours, investing so much time, emotional energy? Yes, you do. What? Weather forecast देख लेते हैं। तो उन्होंने क्यों नहीं देखी जिन्होंने मैच करा कैंडी में? पूछो क्यों? हमारे साथ ही क्यों? हम क्रिकेट फैंस के साथ ही क्यों? बस बस चलो, दवाई भी खानी है, चलो टैक्सी भी नहीं लबनी है थे। बस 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 काफी नहीं, अगला भी देख सकोगे, चलो।